उस समय आपको जूम मीटिंग एंड करना है तो कर सकते हो। गुड बाय, टेक केयर। यूज थ्री द प्रॉक्सी। 40 यस। जय श्री सभी को, मेरा नाम अनंत जैन है। मैं कक्षा छठवीं का विद्यार्थी हूँ। मैं इंग्लिश मीडियम में पढ़ता हूँ। आज मैं आपको गीत सुनाने जा रहा हूँ जिसका शीर्षक है ऐ मेरे प्यारे वतन।
मैं आज बीट बॉक्सिंग देखा Thank you.
Jai Jinendra, my name is Meet Jitendra Kada. I am from 6th English roll number 28. Today I will sing a stavan. Tiladi re mara prabhu ji ne shobhati. Tiladi re mara prabhu ji ne shobhati. Devi me to tiladi gadavi prabhu ji mara tiladi re. टीलड़ी रे मारा प्रभु जी ने शोभती टीलड़ी रे मारा प्रभु जी ने शोभती टीलड़ी गड़वा हूँ तो सोनी घेर गयो तो टीलड़ी गड़वा हूँ तो सोनी घेर गयो तो सोनी डाए जाट रूड़ा गड़या प्रभु जी मारा टीलड़ी रे टीलड़ी रे मारा प्रभु जी ने शोभती टीलड़ी रे मारा प्रभु जी ने शोभती टीलड़ी गड़वा हूँ तो झवेरी घेर गयो तो टीलड़ी गड़वा हूँ तो झवेरी घेर गयो तो झवेरी ये हीरा मोती झरिया प्रभु जी मारा टीलड़ी रे टीलड़ी रे मारा प्रभु जी ने शोभती टीलड़ी रे मारा प्रभु जी ने शोभती एवी हूँ तो टीलड़ी शंखेश्वर लाव्यो एवी हूँ तो टीलड़ी शंखेश्वर लाव्यो शंखेश्वर पासने चढ़ावी प्रभु जी मारा टीलड़ी रे टीलड़ी रे मारा प्रभु जी ने शोभती टीलड़ी रे मारा प्रभु जी ने शोभती दादा तारी टीलड़ी ए सोना मान मोया दादा तारी टीलड़ी ए सोना मान मोया भक्त का नाम चढ़िया सोया प्रभु जी मारा टीलड़ी रे टीलड़ी रे मारा प्रभु जी ने शोभती टीलड़ी रे मारा प्रभु जी ने शोभती टीलड़ी रे मारा प्रभु जी ने शोभती
સિનેન્દ્ર મારું નામ છે સોમણ ઇલક્ષ અને આજે હું તમને સંભળાવીશ માલમ મોટા લેશ તુમાર માલમ મોટા હલે સા તુમાર મારે જાવું મધદરિયાની પાર હું માલમ મોટા હલે સા તુમાર મારે જાવું મધદરિયાની પાર મેણું માર્યું છે મને બાબલડીએ મેણું માર્યું છે મને બાબલડીએ દેર આળવુનો સરદાર હે માલમ મોટા હલે સા તુમાર મારે જાવું મધદરિયાની પાર ભાઈ કમાયને તું ઘોડલા ખેલવે ભાઈ કમાયને તું ઘોડલા ખેલવે એનો બળિયો અવતાર હે માલમ મોટા હલે સા તુમાર મારે જાવું મધદરિયાને પાર જાવું છે મારે જવા બંદરે જાવું છે મારે જવા બંદરે જા લખમીનો નહીં પાર માલમ મોટા હલે સા તુમાર જાવે ગિયા કોઈ પાછણ આવે જાવે ગિયા કોઈ પાછણ આવે આવે તો બે ડલો પાર રે માલમ મોટા હલે સા તુમાર મારે જાવું મધદરિયાને પાર માલમ મોટા હલે સા તુમાર મારે જાવું મધદરિયાની પાર જાવું છે મારે જવા બંદરે જાવું છે મારે જવા બંદરે જ્યાં પરણવા પદમણીના રમાલમ મોટા હલે સા તુમાર મારે જાવું મધદરિયાને પાર જય જિનેન્દ્ર હેલો સર જય જયેન્દ્ર આઈ એમ અર્જુન જૈન ક્લાસ 6E રોલ નંબર 62 ટુડે આઈ એમ સોલ્વ 3×3 રૂબી ક્યુબ એન્ડ પ્રિમિક્સ ક્યુબ ફર્સ્ટ ઓફ ઓલ આઈ સોલ્વડ ફર્સ્ટ લેયર ધીસ વન સોલ્વડ ઇટ First layer solved, second layer, this one. After solved, second layer, solved, third layer. This one. So
कुछ इधर वो है उधर देख रहे हैं, हम तो पब्लिक की नजर देख रहे। मैं समझ ही गया था ये बात कुछ बड़ी है, और बात कुछ बड़ी नहीं तो कुछ तो गड़बड़ी है। हट जा सामने से। Monkey, I've been dancing my whole life. But you just stand.
Jai Jinendra. Today I am going to do skating and other skills. First, skating with hula hoop. Thank you. Now I am doing skating with hula hoop skipping. Skating with cycle. Thank you. Now I am doing skating with cycle without pedal. Thank you. Now I am doing inline skating. Now I am going to do waveboard. This is my waveboard, which is two-wheeler. I am going to start now. Skating with Corona dance. Duniya hilati ek virus ne jiska naam Corona. Duniya hilati ek virus ne jiska naam Corona. Sacha jaini kehta isse darona. सच्चा जैनी कहता इससे डरो ना। पूरी दुनिया आजकल नमस्ते की आदत डाल रही है। मैं समझता हूँ ये उत्तम समय है नमस्ते करके ही एक दूसरे को ग्रीट करना चाहिए। हाय हेलो और हग करना बोलो हाथ जोड़ा और जी जी शिष्टाचार्य अपना खुद समझो और समझाओ जीने तो सब जीवों को खुद चैन से तुम भी जियो ना सच्चा जैनी कहता इससे डरो ना सच्चा जैनी कहता इससे डरो ना ओ दुनिया हिला दी एक वायरस ने जिसका The material want to make this clock are colorful sketch pens, punching machine, tape, rounder, pencil, scissors, needle and thread, and colorful chart paper. Now start.
color combination make perfect. I write dates, months and weekdays respectively. Now the papers are like this. Now we take a cover of a book and stick with craft paper like this. Stick with craft paper like this. The paper and the waste materials, the punching machine. Papers with the help of punching machine and waste craft paper like this and stick. Now cut the craft paper in triangle shape. And cut the triangles small and they're big. Now stitch the triangles with the help of needle and thread. Attach the craft paper and three circles. With three circles and take glue and stretch the big triangle in this place. We attach the big triangle like clock needle and write today. T O D A Y. Today. And stick the small circles in this upper side. And write the calendar. Now our clock calendar are ready. Today date is Tuesday. Go to Wednesday. Today, Wednesday, month February, and date 6/17. Ready. Bye bye. Ravan, Lankapati Ravan, Trane Lokma, Maru Danko Age Che. Hu Ajay Chu, Hu Amar Chu, Hu Sarva Shaktiman Chu. Hey Prabhu, Ajay Hu Mari Bhakti Thi, Tamne Vijvish. આજે હું મારી ભક્તિથી હું ત્રણેય લોક ગજાવીશ. હે પ્રભુ, મને એવા આશીષ આપજો કે મારી ભક્તિમાં કોઈ વિઘ્ન ન આવે. જનને જનને કરો રે બોલે આતમનું રે, હવે પ્રતિપા જનન જનન. આ શું થયું પ્રભુ? આ શું મારી ભક્તિમાં વિઘ્ન? પ્રભુ ના, નહીં થવા દઉં.
જનન જનન જનકારો રે બોલે આ તમનું એક તારો રે હવે પ્રભુજી પાર ઉતારો જનન જનન જનકારો રે તાર લિયા ના તૂત નહીં પણ સૂરજ ચંદા એક છે છનન છનન છનકારો રે બોલે ઘુઘરી નો ઘમકારો રે હવે પ્રભુજી પાર ઉતારો જનન જનન જનકારો રે બોલે આ તમનું એક કારો રે હવે પ્રભુજી પાર ઉતારો જનન જનન જનકારો રે જનકારો રે જનકારો રે જનકારો રે सभी को मेरा स्वागत जैन है। मेरा नाम आदित्य जैन है। मैं कक्षा 6वीं का विद्यार्थी हूँ। मैंने एक एयर कूलर बनाया है जिसे हम जैन कूलर भी कह सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको उनके आइटम से इंट्रोड्यूस करवा देता हूँ। सबसे पहला है ये एंड कैप, 4 इंची है। ये है एक रिड्यूसर जो नीचे से 4 इंची है और ऊपर से 3 इंची है। ये है एक पाइप जो 6 इंची है ऐसे में और ऐसे में 3 इंची है। ये है एक एग्जास्ट जिसे मैंने कंप्यूटर की सप्लाई से निकाला था। ये है एक मिक्सर ग्राइंडर के नीचे वाले बॉटम का हिस्सा, मैंने उसे निकाल दिया था। ये एक 3 इंच का टी है। ये एक एंड कैप है। ये एक स्पंज है। और ये एक जूट की रस्सी है। ये HP का एडॉप्टर है। ये इसकी पिन है, ठीक है। तो सर अब अपन इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले बनाने के लिए एक रिड्यूसर, एक सबसे पहले एक एंड कैप लेंगे। उसमें रिड्यूसर को बिल्कुल सीधा और नीचे की साइड तक ले जाएंगे। कसने के बाद इसको ऐसा कसना है कि इससे पानी लीक ना हो। उसके बाद अपन इसको जोड़ेंगे। अपन जो उसकी ये जूट की रस्सी लगा के इसमें फिट कर देंगे, लेकिन इसकी लंबाई इतनी करनी है कि आराम से पानी में डूबी रहे। अब अपन इसे अंदर लगा दें। अपन इसमें ऐसा करेंगे कि इसको इतना अंदर करेंगे कि ये ना ये इस बाउंड्री से छेद पास में आ जाए। तो अब ये मैंने एक रिफिल लगाई थी, उसे आयरन सोल्डर से पिघला दिया था और इस पे जूट टांग सकते हैं अपन, ठीक है। तो अब सेकंड टिप पे आते हैं। अपन को इसको एग्जास्ट को इसमें फिट करना है। तो ये नॉर्मल हाथ से हो जाते हैं, लेकिन इसकी एक ट्रिक है। ऐसे करो, थोड़ा सा वजन डालना है, ज़्यादा नहीं वरना टूट जाएगा। ये ऐसे थोड़ा वजन डाल के ये देखो ये फिट हो गया, ठीक है। अब अपन को इस पे ऐसे फिट करना है, अच्छी तरीके से करना है जिससे निकलेगी ना, ठीक है। ये अपन इसके तारों को ऐसा कर लेंगे, ठीक है। और हाँ, इसमें एक और बात का ध्यान रखना है कि ये जो है ना, ये जिस साइड लंबा है उसी साइड एग्जास्ट का मुंह होना चाहिए, जिससे होगा ये कि है ना इसका बैलेंस बना रहेगा। अब अपन को कैप लगाने से पहले इसमें इस स्पंज को ऐसे ऐसे करके डालना है। ये पूरा चला जाएगा, इसे ज्यादा प्रेस नहीं करना है वरना पंखे में चला जाएगा, ठीक है। उसके बाद इसमें कम थोड़ा एक मग का पानी डालेंगे, जैसे ये एक मग का पानी डालेंगे।
इस पन पे डालेंगे जिससे आराम से नीचे चला जाए पानी। और सभी कुछ गीला हो जाए। अब इसका ऊपर का गैप अपन लगा देंगे। ये हो गया अपना, बन गया है। ओके, अब अपन इसको ऑन करेंगे। अपन इसके प्लस माइनस के, हम इसके प्लस माइनस के तार देख के इसे ज्वाइन करेंगे। ये वाला बीच का तार है, ये माइनस का है, ये प्लस का है। तो अपन रेड वाले तार को इस प्लस के तार में अच्छी तरीके से प्रेस करके डालेंगे। सेकेंड वाले को भी बीच वाले में डाल देंगे। और ये शायद हमारा ऑन हो गया है। देखो, ये हमारा ऑन हो चुका है। ये देखिए, ये अच्छी कूलिंग, ठंडी, बिल्कुल ठंडी, प्योर ठंडी हवा दे रहा है। एक और बात, अगर अपन को गर्मियों में ठंडी हवा चाहिए तो अपन, हम इसमें यहाँ पे बर्फ डाल के अपने आराम से मजे ले सकते हो। उस टाइम बहुत ठंडी हवा आएगी। और अगर अपन गर्म हवा लेना चाहते हैं सर्दियों में, तो उसमें हॉट उबलता वाटर भर दीजिए, तो आपके लिए यहाँ से भाप भी आएगी और है ना अच्छा गर्मी भी आएगी। इससे ये जो मोटर है ना, उसे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। इसकी मोटर ये अपने सीपीयू में लगी थी ना, तो उसे निकाली तो ये बहुत सालों तक चल जाएगी। दूसरी बात, ये कोई लोहे की बॉडी नहीं है, सिर्फ प्लास्टिक की है, जिसके कारण यहाँ पे कोई लीकेज की प्रॉब्लम नहीं होगी। सब कुछ एयर टाइट है, यहाँ कुछ लीकेज नहीं होगा, सड़ेगा नहीं, गलेगा नहीं। और इसके जूट की रस्सी अच्छी ठंडक दे रही है। और इसकी मोटर भी काफी तेज चल रही है, खूब ठंडी हवा दे रहा है। ये अपने एडाप्टर से इसे जोड़ रखा है, वो मेन सप्लाई से जुड़ा हुआ है। और ये जब जब ये जूट की रस्सी गिली है, तो ये हवा टकरा टकरा के इसमें जा रही है। देखो कितनी ठंडी और फोर्स से हवा दे रहा है। क्योंकि अभी अपन ने इसमें थोड़ा ठंडा पानी डाला है, इसलिए ठंडी हवा दे रहा है। जय जिनेंद्र।